तो व्हाट्सअप गाइस, शुरू करते हैं आज का व्लॉग। सबसे पहले तो हमें अपनी जाना है स्कूटी को ठीक करवाने, क्योंकि कुछ टाइम पहले इसका एक्सीडेंट हो गया था। देखो ये टूट गया इसका, तो सिस्टम इसका हैंग हो चुका है। तो चलो हमने अपने पार्ट्स मंगा लिए हैं, ये आ चुके हैं। हम इन्हें खोलते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले इस बबल रैप को देखो, आए इसको फोड़ने में कितना मज़ा आ रहा था। अब ये बड़े वाले को खोलते हैं, खुले सिम से इसके अंदर से देखते हैं कौन सा पार्ट निकलता है। तो बबल रैप इन्हें बहुत सारा दे रखा था भाई, हम तो घर लिया है फोड़ने के लिए। तो ये देखो आज से दिया भाई, पूरी चेक कर लिया मैंने। तो अभी आगे से हमारी स्कूटी खुल गई है पूरी। तो ये देखो खोल दिया मैंने पूरी, इसका सिस्टम ऑन कर दिया। अब इसमें ये लगेगा नया वाला, इसकी पन्नी बाद में उखाड़ेंगे। तो चलो ये ने दोनों भी लग गए, अब ऐसे से इसका सही है बस। तो भाई ये देखो भैया ने तो फुल रिअलाइनमेंट कर दिया और पुराने वाले पार्ट को हम कर लिया है। बाय।